जैसे ही मौसम बदलता है तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है। आज मैं आपको इतनी ज़बरदस्त एक टी बताऊंगी, लेकिन इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। इंग्रेडिएंट सारे मेंशन है, साथ साथ ये सारी चीज़ें आपने दूध में अच्छी तरह ऐड कर लेनी है और अच्छी तरह इसको उबाल लेना है। इसमें सिंपल आपने अदरक के चंद टुकड़े ऐड करने हैं, सौंफ ऐड करनी है, 3 दाने आपने काली मिर्च के लेने हैं, दालचीनी लेनी है और इसको अच्छी तरह आपने बॉईल कर लेना है। अदरक के 3 से 4 टुकड़े लेने, इससे ज़्यादा नहीं लेने, और एक लौंग भी ऐड कर लें। ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि सर्दी के लिए बहुत अच्छी है। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम है वो ख़त्म हो जाएगा। अगर आपकी खांसी नहीं जा रही, ड्राई कफ़ है या बलगम वाली है, वो भी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा आपके जिस्म में ताकत आएगी और जॉइंट पेन ख़त्म होगा। अगर आपको जोड़ों में दर्द है वो भी ठीक हो जाएगा। हफ्ते में 2 दफ़ा पिएं, बहुत इफ़ेक्टिव है।